अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल खानेवाल मोटर्स। आज आप दोस्तों के लिए लेकर आए हैं MF 385 मॉडल, लोकेशन, प्राइस, मालक का राब्ता नंबर इंशाल्लाह इस वीडियो में दिया जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। परकन इंजन में आपको ये ट्रैक्टर मिलने वाला है, बहुत ही साफ़ कंडीशन में। मालिक ने जिस तरह बताया, अगर वो बातें यानी कि ठीक है, बिल्कुल जेन्युइन कंडीशन में है, तो बहुत ही प्यारा ट्रैक्टर और बहुत ही अच्छी कंडीशन में और मुनासिब कीमत में आपको ये ट्रैक्टर मिलने वाला है। जो मालिक ने बातें की हैं वो मुकम्मल मालूमात हम देंगे, क्योंकि हमारे पास जो मालिक ने बातें की होती हैं वही हम करते हैं। बाकी मालिक का रब्ता नंबर एंड पे दिया जा रहा है, उस नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं। तो ये चेक कर सकते हैं जी, चेसी पत्री सबसे पहले आप चेक कर लें, आपके सामने है। अगर आप भी अपने ट्रैक्टर या कोई भी ज़राइलात की वीडियो बनवाना चाहते हैं तो हमारे साथ ज़रूर रब्ता करें। हम बिल्कुल मुफ्त वीडियो बनाते हैं, वीडियो के कोई पैसे नहीं हैं। आप चंद तस्वीरें भेजें और या वीडियो भेजें अपने ट्रैक्टर या कोई भी ज़राइलात की, हम अपने चैनल पर ज़रूर लगाएंगे। तो मुकम्मल टोटल जेन्युइन है, मालिक का ये कहना है। ठीक है, मालिक का ये कहना है कि टोटल जेन्युइन और अच्छी कंडीशन में आपको ये ट्रैक्टर मिल जाएगा। टोटल वलायती है। जो मालिक की बातें की जाती हैं वो हम करते हैं। ठीक है, मालिक के साथ आप जाकर रब्ता भी कर सकते हैं। जो अरब वाला में उनकी लोकेशन है, उनके साथ मिल भी सकते हैं। और ये ट्रैक्टर अगर कोई ख़रीदना चाहता हो तो उनके साथ रब्ता भी कर सकता है। ये चेक कर सकते हैं जी, इसकी कंडीशन, इसकी जो शो और मॉडी गार्ड वगैरह हैं वो चेंज किए गए हैं। बाकी मालिक का ये कहना है कि टोटल जेन्युइन और अच्छी कंडीशन में आपको ये ट्रैक्टर मिलने वाला है। ये चेक कर सकते हैं जी, परकन इंजन है, बहुत ही साफ़ कंडीशन और बहुत ही अच्छी कंडीशन में आपको ये ट्रैक्टर मिलने वाला है। टोटल वलायती है, मालिक का ये कहना है। ठीक है, और अच्छी कंडीशन में और मुनासिब कीमतें में। अगर देखा जाए तो टोटल वलायती और अच्छी कंडीशन में पेटी का कलर वगैरह देखा जाए तो बहुत ही मुनासिब कीमत में आपको ये ट्रैक्टर मिल जाएगा। ये देख सकते हैं, अच्छी कंडीशन में और साफ़ कंडीशन है बिल्कुल। जो है जी, इसकी आपको फ्रंट पे बम्पर, छतरी और टायर न्यू अच्छी कंडीशन में टायर मिल जाएंगे। चारों टायर अच्छी कंडीशन में, आपको साफ़ कंडीशन में टायर भी मिल जाएंगे। ऊपर से भी देख सकते हैं, इसकी जो है डैशबोर्ड वगैरह वो भी आप देख सकते हैं, आपके सामने है। पहले ही बता रहे हैं कि शो इसकी चेंज है। ठीक है, शो मालिक का ये कहना है कि चेंज है, बाकी टोटल जेन्युइन है। टोटल वलायती है, ट्रैक्टर बहुत ही साफ़ कंडीशन में और बहुत ही अच्छी कंडीशन में। अगर कोई भी भाई लेना चाहता हो तो मालिक का रब्ता नंबर एंड पे दिया जा रहा है, उस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। ये मालिक का रब्ता नंबर स्क्रीन पर मौजूद है, उस नंबर पर आप रब्ता करें, इंशाल्लाह आपके साथ ज़रूर तावन किया जाएगा। ये चेक कर सकते हैं जी, बैक टायर, उसके बाद बैक हिस्सा भी आपको दिखाते हैं। टायरों की कंडीशन आप देख सकते हैं, आपके सामने ज़िम्मेदार के ऊपर चल रहा है टायर, आप चेक कर सकते हैं, अच्छी कंडीशन में है। फ्रंट वाले टायर न्यू है, बाकी टायर बैक वाले आप देख सकते हैं। बैक में पायदार हुक, जो है पायदार हुक जिसको कहते हैं, वो लगाई गई है। तो अच्छी कंडीशन में और साफ़ कंडीशन है। ये चेक कर सकते हैं, ये अरब वाला की लोकेशन है। अगर कोई भाई लेना चाहता हो तो अरब वाला में ये ट्रैक्टर मौजूद है। ये चेक कर सकते हैं जी, काफ़ी अच्छी कंडीशन में। फ्रंट में जंगला हुक, बम्पर वगैरह जो मुकम्मल जो सामान में आपको ये ट्रैक्टर मिलेगा। 12.5 लाख डिमांड है मालिक की। ठीक है, अगर हम बात करें डिमांड की तो ये मालिक की डिमांड होती है 12.5 लाख। ये नहीं होता कि ये 12.5 लाख में ही सेल होगा। तो 12.5 लाख मालिक की डिमांड है। बाकी मौके पर आप कर सकते हैं, शायद जो है मालिक के साथ आप बात करें, इंशाल्लाह आपकी डील हो जाए। हमारी तो यही दुआ होती है कि हर ट्रैक्टर सेल हो। तो ये चेक कर सकते हैं जी। तो हमें दुआओं में ज़रूर याद रखें, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।